एक दिन जंगल के अंदर से अजीब सी आवाज आई, जिससे दोनों एक घने और शांत जंगल में एक छोटा सा चूहा रहता था। वह बहुत समझदार था, लेकिन थोड़ा डरपोक भी है। उसी जंगल में उसका एक अच्छा दोस्त था, एक तेज और फुर्तीला खरगोश जो हमेशा नई जगहों पर घूमना पसंद करता था। एक दिन जंगल के अंदर से अजीब सी आवाज आई, जिससे दोनों दोस्त थोड़ा घबरा गए। खरगोश ने हिम्मत दिखाई और बोला, चलो देखते हैं ये आवाज आखिर कहाँ से आ रही है। जब वे झाड़ियों के पास पहुंचे तो उन्हें समझ आया कि यह आवाज सिर्फ हवा से हिलते पत्तों की थी। उस दिन चूहे ने सीखा कि डरने से अच्छा है सच का पता लगाना, और सच्चे दोस्त हमेशा साथ देते हैं। हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें।